सो हे गाइस, मैं हूं आपका सोहा। होप करता कि आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं दिखाने वाला हूं अपना कार कलेक्शन लग्जरियस। सो गाइस, मेरी फर्स्ट कार है ये रोल्स रॉयस। गाइस, ये है इसका एक लोगो। एंड गाइस, अगर हम उसके टायर को ऐसे ऊपर करेंगे तो इसकी ऐसे लाइट चल जाएगी। इसके पीछे की भी लाइट चल जाती है। एंड गाइस, ये है इसकी डिग्गी, बहुत कम स्पेस है। एंड गाइस, ये है इसके बैक डोर, ये पीछे से ही खुलते हैं। ये एंड गाइस, जो इसका बोनट है वो मुझे खोलना नहीं आता। एंड ये है इसके आगे का डोर, इसमें सायरन भी बजता है जब हम इसको खोलते हैं ताकि कोई चोरी ना कर जाए। ये देखो गाइस, अंदर से गाइस ये ऐसी है। अब आप इसको ऐसे भी देख सकते हो घूम के। एंड गाइस, इसके ऊपर एक वन सनरूफ भी है गाइस, पर ये नहीं खुलती। ये है इसका नीचे वाला पार्ट। एंड गाइस, ये कंप्लीट हो चुकी है, इसलिए हम इसको रख देते हैं यहाँ पे। एंड गाइस, दिस इज द ये है हमारी GLS मर्सिडीज। ये देखो, आपको लोगो भी दिख रहा होगा। एंड गाइस, इसमें तो बहुत ही ज्यादा बड़ी सनरूफ है, बहुत बहुत बहुत। एंड गाइस, इसमें से मैं एंड गाइस, देखने में कितनी तगड़ी लगती है यार। ये देखो कितनी तगड़ी है। एंड गाइस, ये देखो इसका बॉनेट, ये देखो यहाँ पे मर्सिडीज का लोगो भी लगा है इंजन में। और ये देखो गाइस, मैं इसकी आपको सारी चीजें खोल के दिखाता हूँ। एंड गाइस, ये भी हो चुकी है हमारी खत्म कार। इसको हम रख देते हैं अपनी रोल्स रॉयस के पीछे। एंड गाइस, ये है हमारी लैंड रोवर डिफेंडर। गाइस, जो इसका ये वाला फीचर है वो अभी इसमें चलता नहीं है, वो खराब हो गया। एंड गाइस, ये भी बहुत अच्छी है, इसका बोनट, इसकी सनरूफ। एंड गाइस, इसमें सबसे ज्यादा चीजें हैं, ये जो इसकी स्टेयर्स है ये भी खुल जाती है। एंड ये देखो, ये इसकी डिग्गी, ये भी खुल जाती है। एंड ये है इसका बोनट, ये भी खुल जाता है। ये देखो गाइस, तो हम इसको कर देते हैं क्लोज। अब आप इसको घूम के देख सकते हैं एकदम अच्छी तरह से। सो गाइस, ये भी हो चुकी है हमारी खत्म। अब हम लेके आते हैं
अपनी नेक्स्ट कार। गाइस ये है सबसे तगड़ी मेरी कार कलेक्शन की लैम्बोर्गिनी। इसको ये देखो गाइस, इसकी सिर्फ 2 ही चीजें खुलती है। आप सोच रहे हो इसकी सीटें का है? अभी 2 मिनट, ये देखो सीटें। आपको लग रहा है कि भाई ये तो बोनट है। भाई इसके अंदर सीटें लगाई हुई है, सीटें आपको दिख नहीं रही होगी। एंड ये है इसका पीछे एक इतना बड़ा इंजन, और अगर इन दोनों को खोले तो ये बहुत तगड़ी लगती है, फ्लाइंग। अब मैं इसको घुमा के भी दिखा देता हूँ। देखो गाइस इसका लोगो, सो गाइस ये भी हो गई है कंप्लीट। अब हम इसको रख देते हैं अपनी डिफेंडर के बैग। अब हम लगाते हैं अपनी नेक्स्ट कार, और ये है हमारी लास्ट कार। ये है हमारी वेलफायर टोयोटा की। गाइस ये एकदम नई नवेली है, आप देख ही पाओगे कि कितनी ये मेरी फेवरेट है। सो गाइस एंड में मैं बताऊंगा कि मेरे पास सबसे पहले कौन सी आई थी और एंड में कौन सी आई थी। सो गाइस ये है हमारी वेलफायर। एंड गाइस पहले हम इसका ये चीज दिखा देते हैं। इसकी टोयोटा की भी लाइट जलती है, ये टोयोटा ब्लू, पीछे की भी चलती है लाइट गाइस। एंड ये है इसकी डिग्गी, बहुत कम स्पेस। एंड ये है सनरूफ, एंड ये है इसके गेट्स। एंड गाइस जो उसके बैक वाले डोर है वो मुझे नहीं खोलने आते, ये बहुत महंगी है। मुझे पता नहीं है कितने की है, पर गाइस ये है बहुत अच्छी। एंड गाइस मैं इसको खोलूंगा नहीं, इनके पीछे वाला डोर को अगर ये टूट गए तो फिर सत्यानाश। एंड गाइस मैं बताता हूँ कि मेरे पास सबसे पहले मेरे कलेक्शन में कौन सी कार आई थी। सो गाइस सबसे पहले आई थी मेरे पास हमारी डिफेंडर, इसलिए अब हम इसको यहाँ पे रख देते हैं। और उसके बाद आई थी रोल्स रॉयस, एंड उसके बाद आई थी अपनी जियोश, इतनी तगड़ी गाड़ी। अब हम इसको रखते हैं। एंड उसके बाद आई थी हमारे पास ये लैम्बोर्गिनी, इसको भी हम साइड में रख देते हैं। एंड गाइस ये है वेलफायर। उसके बाद आई थी वेलफायर एकदम चमकाती, ये मुझे मिली थी मेरे आई थिंक 7th बर्थडे या 6th में। और हम अब इसको भी रख देते हैं। एंड गाइस मेरा कलेक्शन यहाँ तक ही था, मैं ऐसी और कार्स लेके आता रहूँगा अगर मेरे कलेक्शन में ऐड हुई। होप करता हूँ कि आप सबको ये व्लॉग पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, शेयर कर दो और लाइक ज़रूर करना। इसलिए बाय बाय गाइस।